इहदुल अमवाता बिसदकते वद्दुआ। ओ जड़े तुहाडे नाल बांधियां ते हुण कोई नहीं रहे ते हुण मासूम फरमाया उन्हां दा हक तुहाडी कंड ते आ गया। उन्हां नूं सदकात दिओ, नीयत ही तुसीं करनी है, रुपया पांच पे दें दिओ, बस नीयत कर चुनी, इस दा सवाब पूरे शादी वाले मोमिनीन नूं मिले। अल्लाह दा रिज़्क कम कोई नहीं, और देवन अल्लाह बहुत ज़्यादा, बस सिर्फ तुसी नीयत करनी है। तो वद फरमाया वद दुआ, और अपने जड़े चले गए उन्होंने दुआवां दे नाल याद रखना चाहिए, खुसूसन यकीनन हतमन आका मुस्तफा की आमद हो ते अल्लाह गुनाहगारा की मुआफ़ी न करे हो नहीं सकता। लिहाजा सारे आबा मिल के मरहूमीन मरहूमात जितने शादिया दे और खुसूसन शाह साहब किबला वारिस शाह साहब दे आबाब रिश्तेदार दारे फानी चले गए सारे कण एक मरतबा सूरतुल फातिहा की तिलावत फरमाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। اللهم باعث ثواب هاتين سورتين الى ارواح جميع المؤمنين والمؤمنات। خدایا عزت محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ثواب جملہ مؤمنین و مؤمنات جتنے شریف دوستان موجود بیٹھے انہاں دے رشتہ دار احباب جڑے دار فانی تو چلے گئے تمام دے روح نو احسان کرے نے منظور و قبول فرما۔ इज़्ज़त मोहम्मद मुस्तफ़ा दा सदका इस मजमे में अगर कोई मरीज बैठा है तो खुदाया सेहत कामला आजला नसीब फरमा, तोले ज़िंदगी सेहत व सलामती अता फरमा। खुदाया इज़्ज़त चाहरदा मासूमीन दा सदका दिहाड़े क़यामत दे खमसीन अल्फा सना पंजा हज़ार साल दा एक दिन उसी जमाना अपने पसीने शराबूर खड़ो सी हालत मुश्किल सी। खुदाया उस जाते जनाब सैयदत निसाइल आलमीन शफ़ीए माशर दी शफात नसीब फरमा, और इस बीवी दे पाक फरजंद वारिस जमन हज़रत क़ाइम जलाल्लाहु फ़रजहु शरीफ दे ज़हूरे तअजील फरमा। जिन्हें दोस्तान आमीना की कबूलियत आमीन कण सलावत पढ़ो। नारे तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, ईद मिलादुन्नबी, सरकार की आमद, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, मंठार की आमद, नारा हैदरी, वाल नारा हैदरी, बाबा से बुलंद सलावत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी नवरा कुलूबना बिविलायत आले मुहम्मद सलावात व नवरा कुलूबना फ़ज़ाइल मुहम्मद वाले मुहम्मद सलावात व सलातो व सलाम अला
أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات والصلاة والسلام على وزيره وخليفته وابن أمه علي بن أبي طالب أمير المؤمنين صلوات والصلاة والسلام على سيدة الجليلة المخدومة ما بعد فقد قال في كتابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات دعا گو ہاں جی خداوند متعال سارے دوستان نو صحت و سلامتی عطا فرمائے جڑے سامنے بیٹھے ہو تو میں معلوم ہوندے پہ اور لائٹ دی وجہ تو پچھلے ہو میں تو سی کوئی نہیں معلوم ہوندے پہ ایمانو ایمانی بس ساڈا حق دیتی رکھنا جی خداوند متعال نے جی فرمایا قرآن کرام اتنی اعلیٰ قرآن کریم کتاب ہے اتنی لا ریب اتنی نایاب اللہ نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ایس ککھر نو بھی کوئی سنبھلیا ہے جی میرا بیٹا سامنے ہو ہی دیو اٹھیو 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 جلدی کرو آؤ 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 جلدی کرو انہاں کول لے بہو جی صلوات پڑھو سارے مل کے جی اے اپنی مجلس بنائی بیٹھے ہاں جی ہے توجہ جی اللہ نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ زمانے والے یاد رکھو میرے قرآن نے شک دی میں گنجائش نہیں رکھی اے لا ریب کتاب ہے انہو لقول فصل وما ہوا بالحزل اللہ نے فرمایا قرآن جڑی گل کریندا ہے حتمی کریندا ہے قرآن دا فیصلہ حتمن ٹھیک ہوندا ہے فیصلہ کن ہوندا ہے کیوں اللہ اللہ نے فرمایا اے دی وجہ اے ہے انا نحنو نزلنا ذکرہ و انا لہو لحافظون میں آپ نازل کیتا ہے آپ نگہبان بنے آئے بات فرمایا بس سن دیا ہو جی توجہ کرو تا فرمایا اللہ تو اس دا آپ نگہبان بنے آئے قرآن دی محافظت ہور بھی کوئی طریقہ ہے اللہ نے فرمایا ہاں ہاں شادی آلے مومنین ہوں دا سادے بل ہوا آیاتم بیناتن فی صدور اللذین اوتو العلم ایک تا میں اللہ قرآن نو نازل آپ کیتا ہے نگہبان آپ بڑھیا دوسرا میں قرآن نو اوت العلم کے حافظے میں نہیں حافظہ دے حافظے چ نہیں ممکن ہے حافظ دا قرآن پڑھ کے بھول وین دن ہو وین دا جی اللہ نے فرمایا میں اللہ اوت العلم دے سینے چ قرآن نو محفوظ کیتا ہے تیرے تے میرے آقا نے ایک جملہ فرمایا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی جملہ فرمایا بندہ ایک مجمع چ اٹھی گیا اس کہ اتھو نہ پوچھتا اسی اگلی جا تو پوچھ لسا تیرے تے میرے آقا سینے تے ہاتھ مار کے فرمایا جاہل اللہ نے جو فرمایا ہے میں اللہ اوت العلم دے سینے چ قرآن محفوظ کیتا ہے وہ سینہ اوت العلم یہ سینہ علی ہے یا علی آباد رہو جی حیدری یا علی آباد رہو جی عزت قرآن تے بولنا لیو آباد رہو میرا اللہ میں سوال کرنا چاہنا تیری لا ریب کتاب ہے کوئی شک نہیں البتہ جوانوں گوگل چک جملہ موجود ہے گوگل دی جڑی انجیل ہے اس چک جملہ موجود ہے حضرت عیسیٰ طوائف سے سر میں تیل لگوا رہے تھے کیا نبی یہ کر سکتا ہے جی نہیں نبی نہیں کر بول لیا ہوں میرے نال سارے بولو جی نبی یہ کر سکتے نہیں نبی دیں خاص ہی نہیں
जुमला आखना चाहना अल्लाह तें कुरान की मुहाफजत का एहतमाम किया है तें आप नाजिल किया है आप निगहबान बनया सीना अली महफूज किया है लोगों ने नबी दे किरदार ऐसी बातें कर दतिया नबी दे किरदार तहरीफ कर दी जनाब ईसा दे किरदार हो सकता है कोई कमीना तेरे मुस्तफा की सीरत जान ते तहरीफ करे अल्लाह ने फरमाया हो ही नहीं सकता अल्लाह क्यों अल्लाह फरमाया एक मुहम्मद किताब लेके आसी बाकी बारह दे मुहाफिज बन के आसे या अली अगला जुमला जी अल्लाह ने फरमाया अल्लाह निज़ाम दी समझ आ गई बारह आ गए ये जो किताब आई है जो कुरान आया निज़ाम क्या है किस तरह आया है ये कुरान दिन च आया है कुरान रात च आया है मैं मुस्तफा दा पहला जाकिर शुरू किया है जी पिछले मैंने एक बार थोड़ी दाद चाहिए है दरी माशाल्लाह जी आप बात रहो जी खुदाया समझ आ गई है कुरान पहला जाकिर है मुस्तफा दा मैं जुमला आखवा आखना नहीं बल्कि तेरे सीने ते लिख के वेना चाहना याद रखिया है कुरान दे बोलन नाल मुस्तफा नहीं बनया मुस्तफा दे बोलन नाल कुरान बनया है अगला जुमला जी है मेरा करीम अल्लाह कुरान जो तेरा आया है दिन च आया है रात च आया है अल्लाह ने फरमाया कुरान पढ़ फी लैलते मुबारका मैं अल्लाह इसनू एक रात रात मुबारक नाजिल किया है अल्लाह कोई महीना है जिस कुरान आया अल्लाह ने फरमाया हाँ हाँ कुरान पढ़ो शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फीहि अल-कुरान मैं जुमला आख देवां जी जिस शख्सियत दी वकार कान तमहीदन कुरान पढ़िया वंजे उसनु मुस्तफा दे अच्छा जी मेरा करीम अल्लाह ये जो तें नाजिल किया है शहर रमजान चाया रात चाया कोई रात दा ना है या कोई ना अल्लाह ने फरमाया वत कुरान पढ़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है तवज्जो दी तुन कुरान नहीं चंगा लगता तो मैं बत अच्छा माशाल्लाह जी आबाद रहो हाय दरी बसते रहो जी इमाम ज़मन सदका अच्छा जी अल्लाह रात चाया समझ आ गई रात दा कोई ना है या कोई ना अल्लाह ने फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अन्ज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र मैं अल्लाह कुरान नू लैलतुल क़द्र च नाजिल किया है अल्लाह इस लैलतुल क़द्र दा कोई मेयार कोई मकाम कोई वकार कोई इज्जत अल्लाह ने फरमाया लैलतुल क़द्र खैरु मिन अल्फ शहर रात एक हज़ार तो भारी है मेरा अल्लाह इस रात कीता किया है इतना मेहयार दिता ही इतना मकाम दिता ही अल्लाह ने फरमाया इस रात मेरे मुस्तफा नाल तावन कीता है जेड़ा जेड़ी चीज भी मुस्तफा नाल तावन करे सी मैं अल्लाह उसनु जिक्र बना के कुरान च बयान करे सा अगर एक लाज़े कान काली कमली मेरे मुस्तफा दे कंधियां ते आंदी है मैं अल्लाह उसका भी जिक्र करे सा ये अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह हाय दरी आप बांध रहो जी अल्लाह ने फरमाया या अयो हल मुजम्मिल ए चादर ओढ़ने वाला अच्छा किसे ने एक लाजेदा तावन किया सिर्फ सर्दी तू बचाया है अल्लाह ने फरमाया या अयो हल मुदस्सिर ए कंबल ओढ़ने वाले ए चादर माशाल्लाह जी रिसालत माब दी एक वेल ता आ गई अल्लाह सारे नु तौफीक देवे हाय दरी माशाल्लाह खुशी दा जी माहौल खुशी दोवे तो जिंदे होंदा जी आप बात रहो इमाम कायम राजी होवे ए जड़ा एस मिलाद नू जड़ा अपनी अखियां नाल वेख रिया है ते लीड कर रिया है उसनू कायम आले मुहम्मद आते माशाल्लाह जी है तवज्जो जी जुमला खा मेरा करीम अल्लाह तेरा कुरान रात नू आया इज्जता वाला कुरान है तवज्जो करो जी तवज्जो तवज्जो हर बंदा तवज्जो करे सी तो जी मैं जुमला पढ़ सकता बिस्मिल्लाह करा मेरा करीम अल्लाह अल्लाह ने फरमाया जै थोड़ा जिया तावन महीने कान कीता है ना किसे चादर महीने कान तावन कीता दो महीने कान तावन कीता मैं अल्लाह सलावात पढ़ो जी काले मोहम्मद मैं तो ना जी ना रखनिया ने जल्दी जल्दी रख लो मैं ता पढ़ागा हाय दरी जिमें लाए के सलावात निक सलावात पढ़ो जी
मेन सिकंदर खुमिया क्यामत कोई ना क्यामत आप ढेर सारे जी। अच्छा जी तवज्जो है जी मैं जुमला आखा जी जै तावन कीता मुस्तफा नाल कुरान ने जिक्र आ गया चादर ने तावन कीता तो अल्लाह ने आखा ए चादर ओढ़ने वाले कंबल ने तावन कीता तो ए कंबल ओढ़ने वाले। अच्छा मैं तो ने गल करना चाहना इत्थे कितने लोग आए बैठे साडे मसलन मजलिस है मजलिस की वजह तो सारे मिक्स आ गया लेकिन एक होंगे मुतअल्लिक एक होंगे गैर मुतअल्लिक। हूँ मैं अगले बंदे तो पूछा जी पिछले जो फलां बंदा बैठा उस केड़ा लिबास पाया हुआ उस आखिर जी मैं तो नहीं पता मैं ख्याल ही नहीं किया अगरचे असं इकट्ठे हो लेकिन मेरा मुतअल्लिक तो नहीं ना जी मैं वेखा बी के लिबास है किस रंग का लिबास है। अच्छा यानी कि गैर मुतअल्लिक चीज़ है अगर होवे मुतअल्लिक चीज़ वत निगाह पौंदी है तो अगर महबूब होवे ता वत खुसूसन निगाह पौंदी है ता तो अल्लाह ने फरमाया मेरे मुस्तफा ने चादर ली तो अल्लाह ने फरमाया चादर ओढ़ने वाला मुस्तफा मुस्तफा ने कंबल लिया था कंबल ओढ़ने वाला मुस्तफा। मैं जुमला तेरे दिल ते लिख के जा रही हूं। अच्छा बाबे आले बैत रात हजार महीने तू बेहतर बनी क्यों इस रात तावन कीता है इस अपने काले पर्दे लटकाए ते कुरान आ गया। अच्छा जी काले पर्दे लटके कुरान आया अल्लाह ने फरमाया तें मुस्तफा नाल हिक लज़दा तावन कीता है मैं अल्लाह तेन हजार महीने तू बेहतर बना चुड़िया है आ मेरे नाल रल मैं दहलीज अली ते तेन लेके वेना चाहना अगर हिक लज़े नाल कोई तारुफ करे कोई तावन करे मुस्तफा नाल ओ हजार महीने तू बेहतर है आवत वेख तो सही 14 साल मुस्तफा नू झोली कह दिती है। आबाद रहो जी मेरा पढ़ना औखा ही तुहाडा नारा सौखा ही तो कोई नहीं मारिया है इधरी मैं हालां तो सिर्फ तमहीद पढ़ रही हूँ जी। अच्छा जुमला अगला पढ़ना चाहना खुदाया कुरान जो आया है तू भेजे है ये आया किवें है तू तो किसी का मोहताज भी नहीं। अल्लाह ने फरमाया नाज़ला बेहर रूहुल अमीन मैं अल्लाह रूहुल अमीन दे जरिए अपने मुस्तफा कुल कुरान भेजा। अल्लाह तू तो तेन तो जरूरत ही नहीं तू तो किसी का मोहताज ही नहीं। जुमला सुनया है अल्लाह फरमाया मैं अल्लाह भी वसीलों का कायल हूँ तेरे तक पहुँचना होवे जिब्राइल फरमाया मेरा कुरान मुस्तफा तक आवे जिब्राइल वसीला है। अगर तू बुलंदी ते आवना चाहना है तू अपनी बख्शिश करावना चाहना है सब वसीले दा नाम मुहम्मद है। अल्लाह अकबर नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसाला या रसूल अल्लाह नारे रिसाला या रसूल अल्लाह नारे हैदरी हैदरी या अली या बात रहो जी गुलाम है गुलाम है रसूल के गुलाम है गुलाम है सारे बोलो जी रसूल के गुलाम है गुलामी है रसूल में मौत भी कबूल है माशाल्लाह जी मौत भी कबूल है माशाल्लाह जी तो जिंदगी फजूल है कहो ना इश्क मुस्तफा तो जिंदगी फजूल है ईद मिलादुन नबी जिंदाबाद ईद मिलादुन नबी जिंदाबाद माशाल्लाह सरकार की आमद मरहबा सरकार की आमद मरहबा मदनी की आमद मरहबा मदनी की आमद मरहबा या अली हक दा वली शेरे जली आबाद रहो जी। अगला जुमला मैं आखू हो गया जी नाज़ला बेहर रूहुल अमीन अल्लाह रूहुल अमीन दे जरिए कुरान नू भेजिया। अल्लाह मैं पूछना है चाहना कुरान ता आ गया इस कुरान नू नाज़िल किथे कीता ही तेरे कुरान दा एक मिजाज है लौ अनज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिल्ला रएतहू खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्ला। अल्लाह ने फरमाया मिजाज कुरान है अगर पहाड़ा ते मैं अल्लाह कुरान नू नाज़िल करा पहाड़ रेजा रेजा हो वंजे ना पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो वंजे ना पहाड़ अपनी जान ते बरकरार न रहे ना इतना मेहयार है कुरान दा इतनी मजबूती है कुरान च आना हुण मैं पूछना चाहना अल्लाह पहाड़ ही बर्दाश्त नहीं कर सकते तेरे कुरान दा वजन। अल्लाह नाज़िल किथे कीता ई मुस्तफा दे हत्थां ते नाज़िल कीता ई मुस्तफा दी पाक
पाक जुबान ते आया है, मुस्तफा दी अखियां ते नाजिल की तई, मुस्तफा दी पेशानी ते नाजिल की तई। अल्लाह ने फरमाया अला कल्ब एक मुस्तफा, मैं तेरे सीने ते कुरान नाजिल कीते आए। हुण मैं जुमला शादिया लिख के वेना चाहना, अल्लाह दे कुरान दा मिजाज है पहाड़ बर्दाश्त नहीं कर सकते, पहाड़ है इस्तेहकाम दी अलामत। जो पहाड़ बर्दाश्त नहीं कर सके वो कुरान बर्दाश्त कीता है मेरे मुस्तफा दे सीना। जेदा सीना इतना मजबूत होवे ओदा दिमाग कमजोर नहीं हो सकता। आबाद रहो, आबाद रहो जी, बिस्मिल्लाह मरह। बाबा दे बुलंद हैदरी, आबाद रहो जी, बसते रहो। अगला जुमला आखा जी, मेरा करीम अल्लाह ए कुरान आ गया तेरे हबीब ते है तवज्जो जी। जमे अग मुस्तफा दे चला वंजा या हाला तमहीदन कुरान पढ़ लो। आबाद रहो जी, बसते रहो। इतना मेहयारी मैं सुचेंदा रही हाँ भाई जान पढ़ते रहन, मैं मुस्तफा नु शुरू कितू करा ते मेरे जमीर ने एक जुमला आख्या भाई सिकंदर अब्बास क्यों ना तू शुरू ही करना है तो मुस्तफा दी ना लैन तू शुरू चकार। आबाद रहो। अल्लाह ने हजरत मूसा नु फरमाया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फखला नालेक इन्नका बिलवादिल मुकद्दस से तुआ। मूसा जुती लहजा वादी मुकद्दस से चामड़े। जिन्हें नहीं समझ आई मैं बात समझाई ना जी। मरहबा, आबाद रहो। हुण मैं पिछले हाथ मालूम हो गए, खैर है जी। है इधरी फाखला नालेक इन्नका बिलवादिल मुकद्दस से तुआ। मूसा जुती लहचा वादी मुकद्दस से दाखिल हो गई। हुण आओ मेरे नाल रलो। सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। अल्लाह वो पाक है वो अल्लाह जो अपने मुस्तफ़ा को मेहराज पे ले गया। मंजिल केड़ी आई, आओ मेरे नाल रलो। एक मंजिल आई सिदरतुल मुंतहा, जिब्राइल ने हाथ जोड़े। जिब्राइल आख्या अगा मैं नहीं आ सकता। जिब्राइल रुक गए। अल्लाह ने खूबसूरत नजम इज फरमाया फाओखा इला अब्दही माओखा। अल्लाह जाने और उसका बंदा मुस्तफा जाने कि अल्लाह ने क्या वही की। रिपोर्टर तल्लू वे दखला। हुण मेरे मुस्तफा ने अर्शे उलाते, मेरे मुस्तफा ने जुती लहण दा इरादा कीता। जो मैं ना लैन लह चोड़ा काबा कौसैन दी मंजिल आई। जुती लहण दा इरादा कीता, मैं ना लैन लहवा आवाज आई मुस्तफा जुती नहीं लावनी। अल्लाह मैं तेरे मिजाज तू वाकिफ हाँ। गल फर्श दी आई, गल जमीन दी आई, ते जनाबे मूसा नु फरमाया फखला ना लेक इन्नका बिल वादिल मुकद्दस से तुआ। अल्लाह गल फर्श दी आई, वो ता फर्श आई ते मैं अर्श से खला। अल्लाह ने फरमाया मुस्तफा कायनात नु दसना चाहना तेरी जुती बुलंद है कायनात पस्त है। अल्लाह अकबर। आबाद रहो जी, बिस्मिल्लाह या रसूल अल्लाह। हाय दरी माशाल्लाह। आज जड़े नारे ना टाइम ही मेरा कट के 40 मिनट में पढ़ने दे। आबावा से बुलांदा हाय दरी। अच्छा जी, हुण अर्श औलाद आई मेरा हबीब, मैं कितनी इज्जत मुस्तफा दसा पता नहीं। जमाने नु शर्म भी नहीं आता, मैं तो इस मुल्ला दी समझ ही नहीं आई। मुस्तफा साढ़े जैसा, शर्म कर शर्म कर। तू दलील बनाई वदा कुल इन्नमा अना बशरु मिसलुकुम, के मैं तुम्हारी तरह का हूँ। कदी ये भी आख्या के तुम मेरी तरह के हो। मुस्तफा तम बयान नहीं आख्या, अगर आन तो वेख नहीं था। अल्लाह दी बड़ी कायनात च आदम तो लेके खातम तक वहद एक शख्सियत है जिसनू सरकार खत्मी मरतबत ने, सरकार मुहम्मद मुस्तफा ने, जहरा दे बाबा ने फरमाया या अली तू मेरी तरह है मैं तेरी तरह हूं। हाय दरी। अच्छा जी, अगला जुमला सुनो माशाल्लाह। अच्छा मैं दसना चाहना जेड़े बंदे आ दिन जी साढ़े यार मुस्तफा ओए मुस्तफा तो बहुत मेहयारी है। मुस्तफा दे खादिम दा नाम सुलेमान है।
हा मैं तेन दसा तू तो प्यान है मुस्तफा मेरे यार मुस्तफा साढ़े जैसा अपनी बूथी डिठी आई आ मैं तेन कुरान चु गल करके दसना चाहना एक नबी बोलिया नबी ने एक जुमला सुनया या अयोहन्नम लुदखुलू मसाकिनकुम ला यहतमन्नकुम सुलेमानो व जुनूदो वहुम ला यशोरून फतबस्समा ज़ाइका मिन कौलिहा अल्लाह ने कौल नकल किया है कम अज कम 5 किलोमीटर का सफर आई ते चूंटी ने गल की थी। पिछले मैं छोड़ देवा चूंटी ने गल की थी जी चूंटी जानते हो जी ऐ कीड़ी हा चलो शुक्र अच्छा जी चूंटी ने गल की थी जेड़ा दा मुस्तफा मेरे आराम में बूथी भी खाए ना तेरे काने चूंटी घुस मंजे पता ही नहीं लगता जी ते सुलेमान ने नबी ने सुन ली भाई चूंटी गल की थी ते मुस्कुराए मैं इज्जत चलो आ गई जी ते भी बयान कर देवा जनाब मुस्तफा दा वजीर क्या है सुलेमान क्या है जुमला सुनया सुलेमान ने गल सुन ली ते फरमाया अपने वजीर नू जाओ वादी नमल चू जड़ी चूंटी बोली है जड़ी कीड़ी बोली है इस नू लेके आओ अच्छा गल ये है भाई वादी नमल थोड़ी जी चूंटियां कोई ना करोड़ा अरबा खरबा चूंटियां खलियान ओए आ तो सही जुमला सुन तेन पता लगे नबी नहीं नबी दा वजीर आया चूंटी हुआ चाहिए जै गल कीती आई हुण जनाब ने चूंटी ली सुलेमान ने नबी कोल जनाबे सुलेमान ने नबी फरमाया चूंटी तेरा मेहियार क्या है तेरा मकाम क्या है तेरा वकार क्या है हकूमत दे हकूमत वक्त दे खिलाफ इतनी खुली बगावत कितना मकाम रखनी है जुमला सुनया है चूंटी मुस्कुराई चूंटी आख्या दौर दा बादशाह नबी हवावां ते हकूमत करण आला नबी जिन्ना ते हकूमत करण आला नबी इस टाइम ओदा तख्त है हवा दे विच बगैर पेट्रोल दे तख्त है हवा दे विच और ओ तख्त नबी सरदार खलोता है इस टाइम में आखड़ा ये चाहनियां उस नबी दे हाथ केड़ी जाते नया ना चूंटी अगर तू फखर कर सकनी है आवत मैं क्यों ना फखर करा ते तू तो जनाबे सुलेमान दे हत्था ते आई है आ मैं तेन मकाम दसा मेहियार दसा सुलेमान कौन है अली कौन है अल्लाह ने फरमाया सुलेमान वो है वउलमना मंतक तैरे व उतीना मिन कुल्ले शय जो मिन कुल्ले शय का मिसदाक हो वो सुलेमान है व कुल्लो शय ना सैना उफी इमाम मुबीन जो कुल का मालिक हो वो अली है आबाद रहो जी आबाद रहो मस्ते रहो जी मैं ज्यादा कोशिश कर रही हूँ मैं सफर करा मेरे नाल रलो जी अच्छा जी चलो आ गई गल तो मैं मेना मुस्तफा ते आ इज्जत अली दी गल आई तो सुनो सलमान फारसी ने सलमान फारसी ओ सुलेमान है सलमान है सलमान फारसी ने बाबुल इल्म के हाथ को पकड़ा आय हाय जनाबे सलमान फारसी ने आख्या जाली दिल बन गया है और तुसी अंबे आदे बारे सो मुस्तफा मौला दी पग तुहाडे सारे दिल बन गया है ओ जड़ी चूंटी गल कीती आई ओदे नाल गल हो सकदी है हुसैन बख्श जाड़ा ने दो गल्ला लिखियां आगा ने फरमाया भाई ओ चूंटी दा उसे दी नस्ल चुआई बाद ने फरमाया नहीं ओई चूंटी आई बहरहाल जनाबे अमीर ने आख्या आ सलमान मेरे नाल तुसी थक पे हो तो मैं दुआ चमकावा जी दुआ घर सफर करना है जी रल के ही करना है तुहाड़ी ड्यूटी है नाल नाल बोलना आ सलमान चलिए वादी नमल च लैके अली अमीर अल मोमिनीन आए हुण सलमान फारसी ने डिठा सलमान फारसी ने डिठा जो सारी वादी चूंटियां नाल भरी गई लखा करोड़ा अरबा खरबा चूंटियां ते सलमान फारसी ने जुमला क्या सुबहान मैं यअलमा अदद हाज़न नम पाक है वो अल्लाह जो इनकी तादाद को जानता है अली फरमाया सलमान एंजनाक सलमान एंजाक सुबहान मन खलक हाज़न नम पाक है वो अल्लाह जिसने इनको खल किया है तादाद अली भी जानता है
हैरान होया, हे मौला थोड़ी देर गुजरी, सलमान ने फारसी ने आख्या, आका मैं समझ नहीं आ रही, आका ए दरमियान चु कतार कैसी बन गई, अधिया चूंटियां ही दे, अधिया ही दे। अमीर ने फरमाया, ओ तेरे आका नू, तेरे इमाम नू दस रही हैं, ए कतार नर दिए, ए कतार मादा दिए। हाय दरी, आबाद रहो जी, आबाद रहो जी। हुण सलमान ने आख्या, याली गल करना चाहना, चूंटी नाल जुमला सुनया जी, चूंटी नाल गल करना चाहना। सलमान ने चूंटी चाई हथां ते, चूंटी आई हथां ते, अली फरमाया गल कर, तैन जवाब देसी। ओए होए सलमान चूंटी नाल गल कर, तैन जवाब देसी, तेरे इमाम दा नाम अली है। जनाबे सलमान ने चूंटी चाई, ते सलमान ने आख्या, चूंटी गल ए पुछना चाहना, सुलेमान नबी आवनाई तख्त हवा विच आई, उत्थे ऐलान कीता, हर कोई अपने अपने घरें च घुस बंजे, हुण क्या वजह है जो सारियां चूंटियां बहर आ गई। चूंटी ने फसी अरबी बोली, जवाब दिता, सलेमान तै नहीं सुनिया, रिसालत माब ने खत्मी मर्तबत ने फरमाया, अन्नज़रो इला वजह अली इबादा। बसते रहो, आप बांध रहो जी। अल्लाह हू अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, आबाद रहो, वस्ते रहो जो। सलमान गल आ गई जी, चलो एक जुमला हो रहा के ते नमाज दा हक छोड़ा, तुसी बड़े नमाजी लोग हो, चलो एक जुमला में वाजिब समझेंदो आदा ते आखणी फजाइल चूए। जनाब सलमान ने फारसी ने अगला जुमला किया, जो सुलेमान ने फरमाया, हा व उल्लिमना मंतक तेरे व उतीना मिन कुल्ले शय, मैं वो हूँ जो परिंदों की जबानों को समझता हूँ, मुझे अता किया गया है परिंदियां दिया जबाना। सलमान ने फारसी ने फरमाया, सरकार दिल बन गया है, परिंदियां नाल ही गल करना चाहना। अली ने फरमाया, ओ गौल जा रही है, बुला वापस। जनाब सलमान ने वापस बुलाया, ते परिंदियां दा गौल आया, जुमला सुनया है, हुसैन शहीद विलाया ते जुमला मौजूद है, गौल वापस आया, सलमान ने एक परिंदा फदया, अली फरमाया छुरी चला सलमान। जनाबे सलमान ने छुरी चलाई, परिंदा जबा होया, हुण सरकारे अमीरुल मोमिनीन ने हाथ चाहे ते परिंदा उड़ गया। आहा, ते होया कितने वेरी ये, 70 मरतबा, दूसरी वेरी, तीसरी वेरी, चौथी वेरी, मैं चाखा सलमान जबा करेंदे रहे, नुमेंदा खुदा उड़ेंदा रिया। ते होन सलमान ने जी एक बारी होन मरे आए जी नारा, आ तू सिरा है गया यानी खुशी दा है ना जी, याम खुशी दे ने इस कारण मैं, माशाल्लाह अल्लाह तुहान लम्मी जिंदगी देवे, सलमान अली जबान उन्हें जी, बिस्मिल्लाह है तवज्जो जी, बिस्मिल्लाह। अच्छा जी अहबाब आले बैत, हुण 70 मरतबा होया, जुमला सुनया है जी, रोजेदारो पिछले हो जुमला सुनया है, हाँ माशाल्लाह। अच्छा जी, हुण जनाब सलमान ने फरमाया, मैं इस आली गल परिंदे नाल करनी है, मैं तो हुण समझ आईए, छुरी मैं रखना, छुरी मैं ना चले, परिंदा गल कट छुड़ेंदा है, मैं छुरी ना चलेंदा, परिंदा अपना गल कटेंदा है, मैं आका गल करना चाहना। हाँ सलमान कर गल, ते सवर मेंदे पैन, परिंदा मैंने ए दसा, भाई मैं छुरी रखना, तू गल कट छुड़ेना है, तैन तकलीफ नहीं होंदी। प्यादा सलमान किवें हो सकता है तकलीफ ना होवे, सलमान मेरे च खून है, सलमान मेरे च रूह है, सलमान मैं तकलीफ होंदी है, जुमला सुनया है, लेकिन याद रख सलमान ए तकलीफ घट है, इश्क अली ज्यादा है। हाय दरी, और मेंदसाओ जी क्या सी परिंदियां तो ही गिर गया, परिंदे अपनी जान दे छोड़े अमीरुल मोमिनीन कान ते असी दो रकातां ही ना पढ़ सका, एदा मतलब है साडा इश्क नकली है,
ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸਨ ਹਕੀਕਤਾਂ ਨਿਸ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਤੇ ਮਬਨੀ ਹੈ ਆ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਂ ਇਸਤਿਦਲਾਲ ਦੇਣਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ ਵਕੁਲ ਅਮਲੂ ਫਸਯਰ ਅੱਲਾਹੁ ਆਮਾਲਕੁਮ ਵਰਸੂਲਹੁ ਵਲਮੁਮਿਨੂਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਹਾਰੇ ਆਮਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇਖਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕਾ ਰਸੂਲ ਦੇਖਤਾ ਹੈ ਔਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵੇ ਦਿਨ ਅਲੀ ਵੇ ਦਿਨ ਮੈਨੇ ਇਹ ਦੱਸੋ ਅਲੀ ਦੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਸਾਡਾ ਮਾਸ਼ੂਕ ਹੈ ਅਲੀ ਵਤ ਆਸ਼ਿਕ ਆ ਅਲੀ ਦੇ ਵਤ ਮੈਨ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅਲੀ ਵੀ ਵੇਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਕਜ਼ਾ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੈਸੇ ਆਸ਼ਿਕ ਆ ਅਲੀ ਵੀ ਵੇਦੇ ਪੈਣ ਅਤੇ ਤੈਨੂੰ ਤਰਕੜੀ ਨੂੰ ਜਨਾ ਮਕਨਤੀ ਸੀ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅਲੀ ਵੀ ਵੇਦੇ ਪੈਣ ਅਤੇ ਮੋਮਿਨ ਭਰਾ ਦਾ ਹੱਕ ਵੀ ਮਰੇਂਦੇ ਪਿਆ ਵਤ ਮੰਨ ਜਾਓ ਨਾ ਪਰਿੰਦਾ ਸਾ ਤੂੰ ਇਜ਼ਤਾ ਲੈ ਇਸੇ ਕਾਂਤ ਅਲੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਝੇ ਸ਼ਰਮ ਆਤੀ ਹੈ ਸਭ ਸਭ ਪਰਿੰਦੇ ਬੇਦਾਰ ਹੋਤੇ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸ਼ੀਆ ਸੋਇਆ ਹੁਆ ਹੋਤਾ ਮੁਝੇ ਸ਼ਰਮ ਆਤੀ ਹੈ ਅਲੀ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਦਿਵਾਉਣੀ ਅਲੀ ਦਾ ਸਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੁਲੰਦ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਆਓ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਜੁਮਲਾ ਨਮਾਜ਼ ਆ ਕੇ ਤੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੈਯਦ ਉਹ ਸਾਜਦੀਨ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮਦੀਨਾ ਗਏ ਬੰਦਾ ਭਜਦਾ ਆਇਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਗੱਲ ਹਿੱਕਾ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਨੇ ਦੱਸਾਓ ਫਤਿਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਈਏ ਤੇਰੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਦੋ ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੈਨ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂ ਫਤਿਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਈ ਜਿੱਤਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਦੋ ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ ਹੁਣ ਦੱਸਾਓ ਫਤਿਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਤਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਜਬ ਤੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਬਾਕੀ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬਾਕੀ ਹੈ ਫਤਿਹ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਨਮਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਕਿਤਨਾ ਮਹਿਯਾਰੀ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕਿਤਨਾ ਮਕਾਮ ਵਾਲਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਚਲੋ ਇੱਕੋ ਜੁਮਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਆ ਕੇ ਨਾਨਾ ਕੋਲ ਵੈਸਾ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਮਿੰਨੀ ਵਾਨਾ ਮਿਨਲ ਹੁਸੈਨ ਜਨਾਬ ਇਸਮਾਈਲ ਨੇ ਕਦਮ ਮਾਰਿਆ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਜਨਾਬ ਇਸਮਾਈਲ ਨੇ ਕਦਮ ਮਾਰਿਆ ਇਤਨੇ ਕਰੀਮ ਹਨ ਅੱਛਾ ਵੈਸੇ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਕਰ ਲਵਾਂ ਬਈ ਮਹਿਮਾਨ ਆਵਾਂਗੇ ਨਾ ਜੀ ਮਹਿਮਾਨ ਅਤੇ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਪਾਕ ਸਾਫ ਹੋਵੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹ ਜਨਾਬ ਮਹਿਮਾਨ ਆਵੇ ਵੁਜ਼ੂ ਕਰੇ ਅਤੇ ਸ਼ਿਕੰਜੀ ਬਣਾਏ ਚੀ ਇਹ ਤਾਂ ਹੀ ਹੱਥ ਇਹ ਤਾਂ ਹੀ ਅਰਕ ਤਾਂ ਹੀ ਹੱਥ ਚੀਨੀ ਪਿਆ ਖੋਲੇ ਜੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਨਿੰਬੂ ਨਾ ਪੀੜੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤੁਸਾਂ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਨਿਮਾਜ਼ੀ ਹੈ ਵੁਜ਼ੂ ਕੀਤੀ ਖਲਾ ਅਤੇ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਆਖਣਾ ਸ਼ਿਕੰਜੀ ਕਣ ਕਿਪਲਾ ਮੈਂ ਪੀਤੀ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਭਾਵੇਂ ਪੀਂਦੇ ਹੀ ਉਹ ਨਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਪੀਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਏ ਬਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਖਾ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਈ ਉਹ ਅਰਕ ਤੱਕ ਬਾਂਹ ਮਾਰ ਕੇ ਅਤੇ ਚੀਨੀ ਗੁਲੇਂਦਾ ਖਲਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਲੋ ਇਹ ਉਹ ਆਮ ਬੰਦਾ ਚੀਨੀ ਖੋਲੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਪੀਂਦੇ ਨਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਕਮਾਲ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਪਾਣੀ ਅਸੀਂ ਥੁੱਕੇ ਤਾਂ ਮਿੱਠਾ ਹੋ ਵੈਂਦਾ ਹੈ ਹਾਏ ਦਰੀ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੀ ਮੁਸਤਫਾ ਕਿਨੂ ਆ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਲਾ ਬੇਦਾਨ ਗਿਆ ਕਿੱਥੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸਤ ਆ ਬੇ ਸਤਾ ਤੇ ਆ ਅੱਛਾ ਜੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਲਾ ਬੇ ਦਹਨ ਦਾ ਕਮਾਲ ਇਤਨਾ ਹੈ ਕਮਾਲ ਇਤਨਾ ਹੈ ਓ ਤਹਿ ਨੂੰ ਮਿੱਠਾ ਕਰ ਚੋੜਿਆ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਦੀ ਤਹਿ ਨੂੰ ਮਿੱਠਾ ਕਰੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇਣ ਹੁਣ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਠੋਕਰ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਕੱਢੇ ਉਸ ਨੂੰ ਇਸਮਾਈਲ ਆ ਦੇਣ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਠੋਕਰ ਮਾਰੇ ਤੇ ਪਾਣੀ ਕੱਢੇ ਉਸ ਨੂੰ ਇਸਮਾਈਲ ਆ ਦੇਣ ਅੱਛਾ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ ਮੱਟੀ ਚੋਂ ਪਾਣੀ ਦੀ ਅਸਲ ਕਿਆ ਹੈ ਮੱਟੀ ਹੈ ਉਹ ਮੱਟੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਇਹ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਮੱਟੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਖਾਕ ਨੂੰ ਖਾਕ ਸ਼ਫਾ ਬਣਾਏ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਆਓ ਜੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਜ਼ਤ ਮੁਸਤਫਾ ਤੇ ਆਵਾਂ ਕੌਣ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਕਿਤਨਾ ਮਹਿਯਾਰੀ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ ਯੁਸੱਬਿਹੁ ਲਿਲਾਹ ਮਾ ਫਿਸ ਸਮਾਵਾਤਿ ਵਮਾ ਫਿਲ ਅਰਜ਼ਿਲ ਮਾਲਿਕਿਲ ਕੁਦੂਸਿਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ਿਲ ਹਕੀਮ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਾਇਨਾਤ ਕਾ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੀ ਤਸਬੀਹ ਕਰਤਾ ਹੈ ਜੀ ਥੱਕ ਗਏ ਹੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਸਬੀਹ ਕਰੇਂਦਾ ਹੈ ਕੌਣ ਅੱਲਾ ਅਲ ਮਾਲਿਕ ਵੋ ਅੱਲਾ ਜੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਵੋ ਅੱਲਾ ਜੋ ਕੁਦੂਸ ਹੈ ਵੋ ਅੱਲਾ
जो अजीज है खालिब आने वाला है, वो अल्लाह जो हिकमतों का बादशाह है, वो अल्लाह जिसने रसूल भेजा, वो अल्लाह। अब मैं गाली थाई कर छोड़ा, मैंने ये दसाओ मैं समझ ही नहीं आ रही, जिस दे जरिए अल्लाह अपना तारुफ कराए उस जात को जात मुस्तफा कहते हैं। या अली बासा फिलों में जीना, ये आया कहा है उम्मीजीन में, हुवल्लज़ी बासा फिल उम्मीजीना रसूलम मिनहुम यतलु अलैहिम आयातही, ये वो है जो कुरान की तिलावत करता है, वयुज़कीहिम और ये वो है जो तज़किया नफ्स करता है, वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा, ये मुस्तफ़ा वो है जो किताब की तालीम देता है, जो हिकमत की तालीम देता है। दो चार का में आओ है खोर का में दस मुस्तफा वो है जो मारूफ का हुक्म देता है, बुराई से रोकता है, वही है तवज्जो, मैं लंबी आता इतना पै गया, وَيَحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتُ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثُ। पता नहीं ये उम्मी है कैसा जो अपनी मर्जी से, हाय हाय कितना मेहयारी है अल्लाह, इस मर्जी तो गल याद आ गई, एक और ऐत याद आ गई, वो ऐत पढ़ के बाती था ही आने। अल्लाह ने हजरत ईसा दे बारे फरमाया, व इज तखलुकु मिन तीन कहे अति तेरे बेइज्नी फतनफुखु फीहा फतकूनु तैरम बेइज्नी व तुबरियुल अकमहा वल अबरसा बेइज्नी। अल्लाह ने फरमाया ईसा वो है जो परिंदों को बनाता है मेरे इज्न से, परिंदों को हवा में उड़ा देता है मेरे इज्न से। मेरा अल्लाह जुमला अगला फरमाया, ईसा वो है जो मुर्दों को जिंदा करता है मेरे इज्न से, जो हर वक्त इज्न मांगे, हर चीज के लिए इज्न मांगे वो ईसा है। वह दाउयन इलल्लाह बेइज्न ही वह सिराज मुनीरा। अल्लाह ने फरमाया जो बार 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 इज्न मांगे वो ईसा है, और जिसको मैं अपना सारा इज्न दे दूं अब उसकी मर्जी चांद को दो टुकड़े कर दे, अब उसकी मर्जी है सूरज को वापस लौटा दे। मैं जुमला इंज आखना चाहना, जेड़ा बार बार इज्न मंगे वो ईसा है, जो अल्लाह के इज्न का मालिक बन जाए वो मुस्तफा है। अल्लाह अच्छा ठीक हो गया, हाय दरी अल्लाह तुहानू करबला विखाए और मदीना मुनवरा विखाए, जेड़े बुलेंदे पे हो सारे मदीने वंजो हाय दरी, ते ऐसा हाजी बन के आना है जेड़ा किरदार तू पता लगे हाजी है, यही नहीं बनना अन्ना अन्ना बैठा ते कहें तली कीती बैठा ते पैसे कहें चाल है, हो सके हाजी साहब पैसे रखी वंजो और पीछे हट पिया, तो सके सरकार मैं पैसे तो रखे ना ते तुआन की में पता लगा है जो मैं हाजी हाँ, एज हाजी नहीं बनना, एज जवार नहीं, ऐसा हाजी बनना है, ऐसा जवार बनना है जो तेरे किरदार जो खुशबू है कर भला आवे। आओ जी मैं एक और जुमला पढ़ा, अल्लाह ने हजरत मूसा दे खासे बयान फरमाए, जनाब सारे नबियों चू 1,24,000 पैगंबर चू अल्लाह ने 313 रसूल चुने, 313 चू 5 उलुल आजम चुने, उन्हां दे विचू सारा मेहयार आला है इब्राहिम। आओ इब्राहिम दी इज्जत दसा, जनाब इब्राहिम ने फरमाया अल्लाह तू जिंदा किवें करे से, रब्बे आरे नहीं कैफा तो हियल मौता, अल्लाह जिंदा किवें करे से। जुमला सुनया काला वलम तुमिन, क्या आप ईमान नहीं रखते, कालू भला अल्लाह ईमान है, काला भला ईमान है, यत महीना कल भी इत्मीनान कल्ब नहीं रखता। इब्राहिम पे फरमाते हैं अल्लाह ईमान है, इत्मीनान कल्ब
नहीं रखता है। इत्मीनान कल्ब चाहिदा काला फखोज अरबातम मिन तेरे फसर हुन्ना इलैका सुम्मा जअल अला कुल जबल मिन हुन्ना जुजन सुम्मा ओ हुन्ना यादीना का साया। जुमला सुनया है मैं पता लगता पिया तुसी मोबाइल तू टाइम देखना शुरू हो गए हो, मैं मिंबर छोड़ू हो गया। जुमला सुनो हर बंदा। अच्छा जी जनाब इब्राहिम नु अल्लाह ने फरमाया ते अल्लाह ने खास से भी दसे अल्लाह इत्मीनान कल्ब चाहिए काला फखो जरबातन चार परिंदे फदो उन्हां दा कीमा बनाओ। कीमा बना के ओ जड़े चार पहाड़े चार पहाड़ा ते वाई के रखो। जनाब ने रखिया ते वध फरमाया फरमाया हुण इन्हां बुला। नबी दे इज़ने ताकत इतनी आई नबी ने परिंदिया नू आवाज दिती मुर्दा परिंदे जिंदा हो गए। आओ हुण हबीबे खुदा दे बारे फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्या तो हन नफ्सुल मुतमईना इरजईला रब्बे के राजिया तम मर्जिया। जेड़े मुस्तफा मौला दी इज्जत ते बुलेंदे पैन सब नालों ज्यादा औलाद ठरदी है जो साढ़े बाबा दी इज्जत बयान हो रही है। आज जेड़ा बंदा अज भी ना बोले अज ही तो मुहम्मद दी धी हाथ चायो है अजी तो दुआ का टाइम है। हुन जनाबे मुस्तफा दे बारे क्या फरमाया या अय्या तो हन नफ्सुल मुतमईना इरजईला रब्बे के राजिया तम मर्जिया। ऐ इत्मीनान कल्ब रखने वाले मुस्तफा जेड़ा इत्मीनान कल्ब मंगे वो इब्राहिम है जो इत्मीनान कल्ब रखता हो वो मेरा मुस्तफा है। और अल्लाह ने फरमाया इरजईला रब्बे के राजिया तम मर्जिया वापस लौटा वापस लौटा। तुसी लोग इत्थे आयो तुसी वापस नहीं आए तुसी मजले सुन के वापस वेना है मजले सुन के वापस वेना है। मैं इत्थे वापस ना आया मैं मजले पढ़ के वापस वेना है। आओ मेरे नाल रलो ते मैं एक जुमला आखना चाहना। अल्लाह ने फरमाया ए हबीब ए नफ्स मुतमईना ए नफ्स मुतमईन रखने वाले ए इत्मीनान कल्ब रखने वाले वापस लौटा। गल ही खत्म हो गई ए बासी बंद हो गई खाकी है या नूरी है आंत देख ले। अगर मुस्तफा दा वतन है अर्श अगर अर्श ते खाक है तो वो खाकी है और अगर अर्श पे नूर है तो वो नूरी है। अच्छा या अली अली मैं हकीकत तन प्याना मेरा खुदा गवाह बनावट नहीं ये नहीं वो मसाय पढ़ के या का मसाय में शुरू ही होने की था। मैं हकीकत प्याना खुदा गवाह मैं इज्जत मुस्तफा दा हालत ही पहला जुमला ही ना आख सकिया ते वक्त मुक गया। लेकिन बस ओ परिंदे वाली गल नौ मीटर ते किलोमीटर ते नौ मीलों ते अग लगी हुई आई जनाब इब्राहिम नू जैसे ही सटिया गया आई एक परिंदे ने अपनी चोंच च पानी चाया ते चाक टुरिया किदे चलिया। उस आखा जी मैं अग बुझावन वेंदा पिया बाकी उन्हें आख्या बई तेरी चोंच दे पानी नाल बुझ वैसी। उस आख्या जानदा मैं ही हाँ बुझनी कोई नहीं लेकिन इब्राहिम दे हामिया ही तो हो जावा मैं सिर्फ इत्थे चलो बल्कि आखिरी जुमला आके छुड़े ना बस ये आखिरी जुमला है ते आखिरी जुमला खुदा वास्ते सें के ना सुनिया। आखिरी मोहम्मद दा जुमला आके ते मैं मजलिस तमाम करूँ। मेरे नारलो हैदरी जेड़े पिछे रह गए ने हैदरी आप बांध रहो जी बसते रहो। अल्लाह ने फरमाया हबीब वो वक्त आपको याद है जब अल्लाह ने सारे अंबिया से वादा लिया मीसा का नबी जी ने आखिरी जुमला लमा अतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुम्मा जाकुम रसूलुन मुसद्दिकुन लिमामाकुम लतुमिनुन बिही व लतंसुरुन। अल्लाह ने फरमाया हबीब वो वक्त आपको याद है जब हमने सारे अंबिया को इकट्ठा किया। ये गल तो खत्म हो गई है दुनिया ते नहीं बनते उत्थे ही नबी आंदे ने। आख्या की है जी लमा तै तो कुम मिन किताबिन व हिकमा मैं तो उन किताबा देसा हिकमता देसा सुम्मा जा अकुम रसूलुन वद में मुहम्मद भिजेसा। छोड़ देवा जी बोलो तो सही इज्जत मुस्तफा ते अमानतार हालत तो खैर मेरी टाइम है जी मैं पता है मैं मोमना ही पढ़ जाती हूँ
ते सुन सी कौन सब ए अपना लाई वाला ते साउंड वाला बाबा दे बुलंद माशाल्लाह हो गया माशाल्लाह माशाल्लाह या अली हक जी आप बांध रहो वसते रहो आखिरी जुमला है जी तो इनू सारे जिम्मे किबला फरमेंदे पेन खुदा तूले जिंदगी सियत सलामती देने अच्छा जी किताबा देसा हिकमता देसा सुम्मा जा कुम रसूलुन व जहरा दा बाबा भिजेसा मुसद्दिकुल्ले मामा कुम दी तस्दीक करनी पौसी लतो मिनुन्ना बे उसते ईमान ले आवना पौसी वाला तंसुरुन्ना हु उसते औखा वेला आया ता मदद करनी पौसी अल्लाह अंबिया नु प्यादा है आदम तो लैके ईसा तक सारे नु अल्लाह ने खिताब किया कि मैं मुस्तफा भेजेसा ते बाद मुस्तफा दी मदद भी करनी है ईमान भी ले आवना है आबाद रहो जी अच्छा हुण आदम इंतजार कर रहे हैं वादा इत्थे करके अल्लाह नाल वादा किया मुस्तफा ते ईमान ले आवना है मुस्तफा दी तस्दीक करनी है मुस्तफा दी मदद करनी है आदम या इंतजार कर रहे हैं के मोहम्मद आ जाए अच्छा जी जनाब आदम तो बाद नूह दी वारी आई नूह ने सोचा मुमकिन है आदम दे बेटियां जमीन नू दागदार कर छोड़ा एक बारी जमीन दुआ न छोड़ा इतने कीमती अल्फाज तुहानी थकावट दा वास्ता है बोलो यार आखिरी जुमला तो सुनो खुदा दा वास्ता नहीं आखिरी जुमला सुनो भाई बाबा से बोला हैदरी ये तुसा थकन ते आओ तो ऐ थकदे हो बता जो लगे ही रहो अल्लाह हू अकबर जुमला तो मैं आखिरी पढ़ के रहा सा नारे हैदरी सरकार की मरहबा माशाल्लाह सरकार की आमद मरहबा मदनी की आमद मरहबा मदनी की आमद मरहबा अजमत मुस्तफा जिंदाबाद अजमत मुस्तफा जिंदाबाद हुण शाह जी राजी हो आप रह गए हो हैदरी अच्छा जी आखिरी जुमला सुनो जी बस तवज्जो तवज्जो अच्छा जी आदम ने इंतजार किया नूह ने सारी जमीन दुआ छोड़ी जो मुस्तफा ने आवना है अच्छा जी हर नबी इंतजार करिया याकूब इंतजार किया यूसुफ इंतजार किया मैं जल्दी सारे नबियों का केड़ा तस्करा करा ईसा ने इतनी जल्दी की वो नहीं आता मैं ही चला जाऊं हाय दरी अच्छा इंतजार हो रहा या नहीं हो रहा अल्लाह आदिल है या नहीं जुमला सुनो जी आखिरी मोहम्मद की इज्जत दा अगे जहरा दे बाबे की इज्जत आई हुण जहरा दे बेटे की इज्जत है जुमला जरूर सुनया है वक्त दे इमाम की इज्जत दा जुमला अच्छा अल्लाह आदिल है अल्लाह ये खास लोग हैं आदम तो लेके ईसा तक ये खास लोग है ये अंबिया हैं असा इन्हां दे नौकर आ लेकिन अल्लाह तू आदिल है आदम भी इंतजार किया नूह भी इंतजार किया याकूब भी इंतजार किया मूसा भी इंतजार किया ईसा भी इंतजार किया अल्लाह ऐसा कहंदा इंतजार करना है हुण जुमला सुने अव्वलुना मुहम्मद व आखिरुना मुहम्मद व कुल्लुना मुहम्मद व औसतुना मुहम्मद फरमाया मैं अल्लाह आदिल हाँ उम्मत खास पहले मुहम्मद का इंतजार करे उम्मत आम आखिरी मुहम्मद का इंतजार करे اللهم صل على محمد وعلى محمد خدایا اس پہلے محمد صدقہ آخری محمد صدقہ میرے دوستان جتنیاں دعاواں لے کے ہیں مستجاب فرما اور میرے پیر قبلہ وارث شاہ صاحب دا ویڑا ہمیشہ ہمیشہ آباد و شاد فرما خدایا اس گھر دے اراکین دی زندگیاں دراز فرما خدایا عزت چہر دا معصومین دا صدقہ عزت مصطفیٰ دا صدقہ جتنے دوستان بزرگان برادران بیٹھن خدایا عزت چہر دا معصومین دا صدقہ سارے نو زواری کربلا نصیب فرما روضہ رسول دی زواری نصیب فرما عزت چہر دا معصومین دا صدقہ ساڑی کلیل دی عبادت منظور و قبول فرما آخری لمحات اے ہن تائیں جڑے بیٹھے ہو تے ہن منگن دا ٹائم اے خدایا واسطے ہی جناب بطول ازرادا بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و بناتیا جتنے دوستان جتنا تعاون کیتا ہے جڑے بولیں جڑے آئیں
खुदाया जनाब बतूल सदका अपनी बारगाह सारे की हाजरी मंजूरों कबूल फरमा चार मासूमीन सदका दिहाड़े क्यामत शफिया माशर की शफात नसीब फरमा और किबला तुहाडे उस्ताद मुअज्जम जैद साहब नू खुदाया जीवन आला फरजंदे साले अता फरमा खुदाया होर भी जिथे जितने जिन्हें औलाद नरीना कोई नहीं आज दे मौलूद दा सदका इस मौलूद मसऊद इज्जत दा सदका उन्हें जीवन आले फरजंदान अता फरमा अल्लाहुम्म खुल वली कल हुज्जत इब्न अल हसन सलावातुक अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि सआति व फी कुल सआ वलियम व हाफिज़म व क़ायदम व नासिरम व दलीलम व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क़तन व तुमत्तिअहु फीहा तवीला या रब मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरजम क़ायम आले मुहम्मद नारा हैदरी।